الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه أحمده سبحانه وأشكر وأتوب إليه وأستغفره أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد جی ہم نے گزشتہ کل سے طب کے احکام و مسائل کا آغاز کیا تھا اور اس میں ہم نے کل طب کی تعریف اصطلاحی اور لغوی تعریف ہم نے پڑھی تھی اور اسی طرح طب کا حکم کیا ہے شرعی اعتبار سے، آیا علاج معالجہ کرنا یہ کروانا واجب ہے، مستحب ہے، مندوب ہے، مکروہ ہے، مباح ہے، اس حوالے سے ہم نے گفتگو کی تھی. اور آج ہمارا جو موضوع ہے وہ دو چیزیں آج ہم انشاءاللہ پڑھیں گے اور کچھ مزید چیزیں احکام و مسائل ہمارے رہ جائیں گے جس کو انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں پورا کریں گے. تو آج جو دو چیزیں ہم پڑھنے جا رہے ہیں اس میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ علاج معالجے میں اسلام کا منہج کیا ہے، علاج معالجے میں اسلام کا منہج کیا ہے. اور اسی کے ضمن میں ایک دوسرا موضوع ہے، وہ یہ ہے کہ جو معالج ہوتا ہے، طبیب ہوتا ہے، ڈاکٹر ہوتا ہے، اس سے متعلقہ آداب کون کون سے، کون کون سے آداب ہیں جن کا تعلق ایک ڈاکٹر اور ایک طبیب سے ہے اور ایک معالج سے ہے، اس کو کن آداب کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے اور کن احکام کا خیال رکھنا چاہیے، یہ دو چیزیں انشاءاللہ آج ہم پڑھیں. اس حوالے سے اگر ہم علاج معالجے میں اسلام کے منج کی بات کریں، اس حوالے سے کئی ایک چیزیں جو ہیں وہ اس میں شامل ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ طبیب کے لیے بھی ہے اور یہ مریض کے لیے بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ قضاء اور قدر پر ایمان لانا. اللہ تعالیٰ کی قضاء اور قدر جو ہے، یہ جیسے کہ ہم نے گزشتہ سیمسٹر میں پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا وہ فیصلہ ہے، وہ ارادہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے علم سابق کی بنیاد پر لوح محفوظ میں چیزوں میں، کائنات میں ہونے والی تبدیلی اور تغیرات کو لکھ دیا ہے. یہ اصل میں قضاء اور قدر ہے، اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہیں، اللہ تعالیٰ کی مشیت اور ارادہ ہے. اور ہم نے یہ بات کی تھی کہ ارادہ دو طرح کا ہے، ارادہ کونیہ اور ارادہ شرعیہ، اور اس پر پہلے بات ہو چکی ہے اور بھی کئی اساتذہ نے آپ سے اس حوالے سے بات کی ہوگی. بہرحال تو آپ جانتے ہیں کہ اسلام کے ارکان میں سے بنیادی رکن اور اہم رکن وہ قضاء اور قدر پر ایمان لانا ہے. اور جس انسان نے یا جن لوگوں نے اس مسئلے کو صحیح نہیں سمجھ سکے وہی گمراہ ہوئے ہیں، جیسا کہ قدریہ ہیں، جبریہ ہیں. اور آج اگر اتھیزم کی ہم بات کریں، الہاد کی بات کریں، تو وہ بھی ملحدین بھی زیادہ تر جو سائنس کے شعبہ جات ہیں ان کے اندر، فیزیا ہے یا دیگر جو شعبہ جات ہیں وہاں، ان کے اندر بھی جو گمراہ ہوتے ہیں اصل میں وہ بھی اس قضاء قدر کے مسئلے کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ہی اصل میں ڈارون کے نظریے کو لے کر جو ہے وہ لوگ اس طرف الہاد کی راہ پر گامزن ہو جاتے ہیں، اور ان کو اصل میں اللہ تعالیٰ کے جو ارادہ ہے اس کے اندر حکمت جو ہے وہ سمجھ نہیں آتی، اور وہ کہتے ہیں جی دنیا میں شر ہے لہٰذا اللہ تعالیٰ موجود نہیں. بہرحال انسان کو چاہیے کہ اپنے سارے معاملات اللہ کے سپرد کرے، اللہ تعالیٰ کے سپرد کرے. نفع نقصان کا مالک اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ہر نماز کے بعد یہ دعا فرمایا کرتے تھے، بلکہ اکثر آپ یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت، کہ اللہ نہیں ہے کوئی روکنے والا جسے تو عطا کرے، اور نہیں ہے کوئی جو ہے وہ عطا کرنے والا جس سے تو روک لے. اسی طرح اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لها، کہ اللہ تعالیٰ جب کوئی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے تو اسے روکنے والا کوئی نہیں ہے، اور جسے اللہ روک لے اسے عطا کرنے والا جو ہے وہ کوئی اور نہیں ہے. اسی گویا کہ آیت کے معنی میں حدیث جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہے. تو انسان کو چاہیے اپنا سارا معاملہ اللہ کے سپرد کرے، اور جب آپ اللہ پہ بھروسہ کریں گے، اللہ تعالیٰ کے سپرد اپنے سارے معاملات کر دیں گے، اور اس کے بعد کسی بھی طرح کے نقصان اور کسی بھی طرح کے ضرر اور ایذا سے بچنے کے لیے جو ہمیں احتیاطی تدابیر بتائی گئی ہیں یا ہم کر سکتے ہیں، ان کو اختیار کرنا چاہیے. یعنی نفع حاصل کرنے کے لیے، نقصان سے بچنے کے لیے ہمیں جائز اسباب اختیار کرنے چاہیے، اور کسی بھی بیماری میں واقع ہونے سے قبل احتیاطی تدابیر اختیار کرے انسان،
अगर बीमार हो जाए तो तमाम मुहैया और जायज असबाब बुरुए कार लाए। यानी मुहैया का मतलब जो मुयस्सर है, जो मुमकिन है कि उन सोर्सेज और वसाइल को लेकर आप अपना इलाज कर सकते हैं या दूसरे का इलाज कर सकते हैं, तो उन तमाम जायज और मुहैया और मुयस्सर जो असबाब हैं उनको बुरुए कार लाते हुए इंसान को इलाज करना चाहिए। तो देखें, इलाज दो तरह का है। इंसान अपने आप से नुकसान को दो तरह दूर कर सकता है। एक जिसको कहते हैं हिफ्ज़े मा तकद्दुम, यानी बीमारी नहीं आई, आप उसके लिए एहतियाती तदाबीर करें, ये ना लग जाए, ये ना लग जाए, ये ना लग, ये भी शरीयत से साबित है, जैसा कि इसके इसके बारे में इंशाल्लाह अहदीस आएंगी, तो ये भी साबित है। और एक बीमारी आ जाने के बाद इलाज करना, ये भी साबित है। तो लिहाजा एक हिफ्ज़े मा तकद्दुम है और एक जो है वो बीमारी आने के बाद उसका इलाज है। तो एहतियाती तदाबीर हर एतबार से हमें करनी चाहिए। दूसरी चीज जिसकी तरफ अल्लाह ताला ने कुरान करीम में भी इशारा किया है और अहदीस के अंदर भी बकायदा इसकी तलकीन की गई है, बीमारी की सूरत में सब्र तहमुल का मुजाहरा करें। बीमारी हो, इंसान को कोई तकलीफ हो जिस्म के अंदर, किसी हिस्से के अंदर, तो उस पर सब्र तहमुल का मुजाहरा करना चाहिए और एहतसाब और थवाब की नीयत रखनी चाहिए। हमेशा ये जहन में रखें कि, और ये उसने जन होना चाहिए अल्लाह ताला की जात के बारे में आपका, कि अगर इंसान पर कोई मुसीबत आई है, परेशानी आई, बाद लोग अगर बीमारी थोड़ी लंबी हो जाए या मर्ज थोड़ा मुतादी हो जाए या मतलब के ना इलाज हो जाए तो परेशान हो जाते हैं, और 2 साल 3 साल अगर बीमारी ना जान जो है वो छोड़ने को तैयार हो तो परेशान हो जाते हैं, मातम करते हैं, वावेला करते हैं और ऐसी ऐसी जुबान से अल्फाज और बातें कर जाते हैं जो अल्लाह ताला की जो कजा और कदर पर एक तरह का एतराज होता है। तो अगर इंसान बीमार हो जाए, किसी बीमारी में मुब्तला कर दिया जाए, तो अल्लाह की जात के बारे में हुस्ने ज़न होना चाहिए। और हुस्ने ज़न ये होना चाहिए कि अल्लाह ताला जो है, हदीस के अंदर आता है, इन्नल्लाह इज़ा हब्बा अब्दन इब्तलाहु, कि जब अल्लाह किसी बंदे को आजमाना चाहता है तो अल्लाह ताला उसको आजमाइश में मुब्तला कर देता है। और इसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि जिसको अल्लाह आजमाता है उसी से ही अल्लाह मोहब्बत करता है। अंबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के सबसे महबूब तरीन शख्सियात हैं, जो अल्लाह ताला के महबूब लोग हैं, अल्लाह के करीबी लोग हैं, बरगुजीदा लोग हैं और जो है वो अल्लाह ताला के बरगुजीदा बंदे हैं। अल्लाह ताला ने सबसे ज्यादा अंबिया को आजमाया है और नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मुझे अल्लाह की राह में जितना डराया गया उतना शायद किसी को डराया गया हो, और जितनी तकलीफें मुझे अल्लाह की राह में पहुंची हैं शायद ही किसी और को उतनी इजाएं और तकलीफें पहुंची हों। आप यहां से अंदाजा लगा सकते हैं कि जिस कदर इंसान अल्लाह के करीब होगा उस कदर अल्लाह ताला उसे आजमाएगा। और इसमें हिकमत यह है कि अल्लाह ताला चाहता है कि ये मेरा बंदा दुनिया में ही आजमाइशें और मुसीबतें जो है ये बर्दाश्त कर ले, आखरत में अल्लाह ताला उसको जो आखरत की हौलनाकियां हैं अल्लाह ताला उनसे उसको महफूज रखना चाहता है। तो अबदी जिंदगी तो आखरत की जिंदगी है, हमेशा की जिंदगी तो आखरत की जिंदगी है, ये दुनिया तो आरजी है। दुनिया की मुसीबतें और जो आजमाइशें हैं ये इंसान एक मामूली कुछ वक्त के लिए होती हैं। तो इस वजह से बाद लोग, जैसा कि हदीस के अंदर आता है कि एक सहाबी थे और उन्होंने एक जंग के अंदर जख्मी हो गए, तो या उनके जो है वो मतलब किसी बीमारी में मुबतला थे, तो उस पर सब्र ना करने की वजह से उन्होंने अपने जो हाथ की जो खून की शारग होती है या अपने हाथ की उंगलियों को काट लिया सबर ना करते हुए, और उसी हालत में जो है वो उनकी मौत वाके हो गई। तो एक सहाबी को ख्वाब के अंदर मिले तो उन्होंने देखा कि बड़ी अच्छी हालत में है लेकिन अपना हाथ डांपा हुआ है, अपने हाथ को किसी कपड़े वगैरह से डांपा हुआ है। तो उनसे पूछा गया कि तुम्हारे साथ ये मामला क्या है, तो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हिजरत की वजह से, मुहाजरीन में से थे, मुहाजरीन में से थे, तो कहते हैं अल्लाह ने हिजरत की वजह से मुझे जन्नत में तो दाखिल कर दिया है, मतलब मुझे मेरा मुकाम तो अच्छा कर दिया है, लेकिन ये जो हाथ है, उन्होंने पूछा हाथ क्यों डांपा हुआ है, कहने लगे ये हाथ चूंकि मैंने खुदकुशी की थी तो इस वजह से अल्लाह ताला ने फरमाया कि जिसको तूने खुद खराब कर दिया हम उसको सही नहीं करेंगे। अल्लाह के नबी ने फिर दुआ की, अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाहुम्मग़फिरहु वली यदीही, या इस तरह के अल्फाज अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह इसको और उसके हाथ को माफ कर दे, बख्श दे। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने उस बंदे को बख्श दिया है। तो आप यहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं कि सब्र तहम्मुल का मुजाहरा ना करना किस कदर इंसान के लिए नुकसानदेह हो सकता है। और इसी तरह एक और हदीस भी है कि एक आदमी
जिहाद के अंदर बड़ी बहादुरी और जुर्रत से लड़ा, तो जंग के अंदर जख्मी कर दिया गया। तो सहाबाए किराम ने उसकी नबी अलैहिस्सलाम के सामने बड़ी तारीफ की कि अल्लाह के रसूल, ये तो जंती है, ये बड़ा मुजाहिद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो आग में जाएगा। तो एक सहाबी कहते हैं कि मैं जो है वो साफ जहर है कि जब अल्लाह के नबी कोई बात करते थे तो सहाबाए किराम को पक्का यकीन होता था कि अगर आपने कह दिया कि ये आग में जाएगा तो आग में ही जाएगा, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्दूक हैं और आप सच्चे नबी हैं, वही के बगैर नहीं बोलते। तो कहते हैं कि मैं इस टो में लग गया कि मैं देखूं कि ये क्या काम करता है कि ये आग में जाएगा। हालांकि बहुत बड़ा मुजाहिद है, अल्लाह की राह में जिहाद करने वाला है, लेकिन मैं देखता हूं कि ये काम क्या करता है कि जिस वजह से ये जहन्नम के अंदर जाएगा। तो कहते हैं कि मैंने देखा वो अपने खेमे के अंदर गया, उसे अपनी तलवार खड़ी की और जख्मों पे सब्र ना करने की वजह से, क्योंकि जंग में जख्मी हो गए थे और जख्मों पे सब्र ना कर सके, तो जख्मों पे सब्र ना करने की वजह से मुसीबत पे उन्होंने क्या किया, तलवार खड़ी की और उसके ऊपर अपना सीना रख के ऊपर से अपने आप को दबाया और खुदकुशी कर ली। तो कहते हैं कि उस वक्त मुझे याद नबी अलैहिस्सलाम की उस बात का यकीन हो गया कि ऐनुल यकीन हो गया कि वो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि तुम इसे मुजाहिद समझ रहे हो, तुम इसे जन्नती तसव्वुर कर रहे हो, शहीद समझ रहे हो, ये तो आग के अंदर जाएगा। तो बहरहाल अगर इंसान पे बीमारी आए, मुसीबत आए, तो इस्लाम का मनहज ये है कि इंसान को सबसे पहले सब्र करना चाहिए, सब्र का मुजाहरा करना चाहिए। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूई व नक्सि मिनल अमवाली वल अनफुसि वत्तमरात वबशिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उसके बाद जो है, और इंसान को अपनी उसकी मुसीबत के मुताबिक अजर मिलता है, जितनी बड़ी मुसीबत होगी उतना अजर ज्यादा होगा, बशर्ते कि वो अल्लाह की तकदीर और अल्लाह के फैसले पर राजी रहे। तीसरी चीज जो इस्लाम ने जो हमें मन दिया है इलाज मुआलजे के अंदर, वो ये है कि इंसान जिक्र अजकार जो है वो बकसरत करे, जिक्र अजकार बकसरत करे। मतलब ये है कि सुबह शाम के जो जिक्र अजकार हमें बताए गए हैं, नमाजों के बाद के, सोने के, बैतुल खला के अंदर जाने के, और ये चीज़ों के, आप यकीन जानिए कि जो लोग इन चीज़ों का अहतमाम करते हैं, आप उनसे पूछें कि वो किस कदर इन चीज़ों से मुस्तफीद होते हैं और उनको किन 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 मसाइब से बचा लिया जाता है, और जो लोग इसका अहतमाम नहीं करते आप उनसे पूछें कि उनको किन किन मुश्किलात का सामना है। आप देखें बहुत सारे ऐसे जिन निकालने वाले जो आमिल होते हैं उनकी तरफ से ये ऐसे वाकयात बताए जाते हैं कि जिन्नात ने बेकायदा ये दावा किया कि हम फलां फलां बंदे को बहुत पहले से नुकसान देना चाहते थे, लेकिन चूंकि वो अक्सर जिक्र में रहता था और वावजू रहता था, कुरान की तिलावत करता रहता था, बैतुल खला में भी जाता था तो दुआ पढ़ के जाता था, और बैतुल खला में जाने की दुआ ही असल में मिनल खुबूसी वल खबाइथ है, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुबूसी वल खबाइथ, खबीस जिन्नात और खबीस जिन्नियों से पनाह मांगी जा रही है। तो आप अंदाजा करें कि ये दुआओं के मानी के अंदर अगर हम गौर करें तो ये एक तरह का इलाज है, यानी ये हिफ्ज़े मा तकद्दुम है, ये हिफ्ज़े मा तकद्दुम के लिए इंतहाई कारगर नुस्खा है, इंतहाई कारगर नुस्खा है कि आप इसके अंदर गोया के एक बीमारी आई नहीं और एक आफत आई नहीं, आप उससे पहले ही उससे बचने का जो है मतलब कि आप बंदोबस्त कर रहे हैं और इंतजाम कर रहे हैं। तो जिक्र अजकार इंसान की जिंदगी में, मोमिन की जिंदगी में, मुसलमान की जिंदगी में गोया के एक मुआमिन के तौर पे इस्तेमाल होते हैं। आप सुबह शाम के अजकार करते हैं, आप जानते हैं हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा सय्यदतुन निसाए अहलिल जन्ना अल्लाह के नबी अलैहि सलाम के पास जब आई और उन्होंने आकर जो है अल्लाह के नबी से गुलाम का मुतालबा किया कि मुझे गुलाम दे दो, पानी खींचती हूँ, घर के काम काज करती हूँ, थक जाती हूँ, अल्लाह के रसूल मुझे जो है वो कोई गुलाम दे दो, जो तुम्हारे पास लौंडियाँ और गुलाम आते हैं कोई लौंडी दे दो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास कोई लौंडी या गुलाम तो नहीं, लेकिन मैं तुम्हें एक ऐसा विर्द बताता हूँ, एक ऐसा जिक्र बताता हूँ कि जो तुम्हारे काम के अंदर तुम्हारा मुआमिन होगा, अल्लाह ताला तुम्हारी मदद करेगा उसकी वजह से या उसके सबब। तो आपने वो जो 33 दफा सुबहान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह और अल्लाह अकबर, ये आपने जिक्र उनको, ये विर्द आपने उनको बताया। इस तरह और भी कई सहाबाए किराम को आप वाकया मारूफ जानते हैं कि एक सहाबी जो है वो उनके बेटे दुश्मन के हाथ चले गए, दुश्मन के कब्जे में चले गए, तो उन्होंने आकर नबी अलैहिस्सलाम को कहा अल्लाह के रसूल मेरे बेटे को दुश्मनों ने पकड़ लिया है, दुश्मन के कब्जे में है, तो दुआ करो अल्लाह ताला जो है वो उनको दुश्मन के कब्जे से जो है वो निजात दिलाए उनकी दुश्मन की कैद से। उन्होंने कहा कि तुम नबी अलैहिस्सलाम ने उनको जो है
जिक्र बताया, आपने फरमाया कि तुम ये जिक्र करते रहो, खास जिक्र आपने बताया, वो जिक्र करते रहे, तो कहते हैं कि जैसा कि हदीस के अंदर मौजूद है कि उनका बेटा भी वापस आ गया और साथ कुफार की बकरियों का पूरा रेवड़ आगे लगाया हुआ, एक चरवाहा बनकर आ गया, यानी बकरियां भी उनकी ले आया और खुद भी आ गया वापस। तो आप देखें कि खुद भी आ गया और साथ माल दौलत भी लेकर आ गया। तो ये जिक्र के हम जितने भी अगर हम फायदे हम शुमार करें तो ये बहुत कम है। और इंसान को जी अपना मामूल बनाए, अपना मामूल बनाए, सुबह शाम के जो जिक्र अज़कार खुसूसन है उनका अहतमाम करना चाहिए, क्योंकि इनकी वजह से इंसान अगर सुबह जिक्र करता है तो शाम तक महफूज रहता है, अगर शाम को करता है तो सुबह तक इंसान महफूज रहता है। जैसा कि हज़रत उस्मान बिन अफ्फान अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायतें फरमाते हैं, समीतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूलु, कि मैंने अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम को फरमाते हुए सुना, आपने फरमाया, मन काला बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा इस्मी शैइउन फिल अर्ज़ि वला फिस समा वा हुवा समीउल अलीम, कि जो बंदा ये दुआ तीन दफा पढ़ता है, मन काला बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा इस्मी शैइउन फिल अर्ज़ि वला फिस समा वा हुवा समीउल अलीम, जो ये दुआ तीन दफा पढ़ता है, सलात मरातिन तीन दफा, लम तुसिबहु फजअतु बलाइन, उसे ना तो अचानक कोई आफत आएगी, हत्ता युस्बिहा हत्ता के वो सुबह कर ले, यानी अगर वो शाम को पढ़ता है तो सुबह तक उस पर अचानक कोई आफत और बला नहीं आएगी। वमन कालहा हीना युस्बिहु सलात मरातिन, और जो सुबह करने के बाद तीन दफा ये दुआ पढ़ लेता है, लम तुसिबहु फजअतु बलाइन हत्ता युमसी, उसको शाम होने तक कोई भी अचानक जो है वो बला या आफत जो है वो अपने नरगे में नहीं लेगी, अपने कब्जे में नहीं लेगी और उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकती, उस पर नहीं आ सकती। इस तरह की दीगर जो अदियात दुआएं और अजकार हैं, हमें उनको अपना मामूल बनाना चाहिए। जैसा कि आखिरी सूरतें हैं मुअव्वज़तैन, इस तरह जो है वो कुल हुवल्लाहु अहद है, सूरह इखलास है, ये जो सूरतें हैं इनकी भी इंसान की जिंदगी के अंदर खुसूसन ये जिन्नात और ये चीज़ें इनसे बचने के लिए ये इंतहाई जो है वो कारगर हैं, और ये बतौर दम के भी इस्तेमाल होती हैं, सूरह फातिहा भी बकायदा दम के लिए इस्तेमाल होती है। अच्छा, ये तो था मतलब कि इस्लाम का मनहज तरीके के अंदर क्या है। मोटी मोटी चीज़ें मैंने आपको मतलब इसके अंदर जिक्र कर दी कि जायज़ असबाब इख्तियार करे, वो मेडिसन भी हो सकती है, वो जड़ी बूटियाँ भी हो सकती हैं, कोई और भी अदवियात हो सकती हैं, लेकिन जायज़ हो, मुबाह हो, हराम ना हो। जैसा कि इंशाल्लाह आगे भी हम इस जो तबीब और डॉक्टर के जो मुतलका आदाब हैं उनसे मुतलका इंशाल्लाह उसके अंदर हम ये जिक्र करते हैं। तो बहरहाल ये एक मनज और तरीका है जिसको हमें स्टेप बाय स्टेप लेके चलना चाहिए। सबसे पहले ये है कि इंसान जो है वो अल्लाह ताला की कज़ा और कदर पर राजी रहे, अपने तमाम मामलात अल्लाह के सुपुर्द कर दे और ये अकीदा बना ले कि नफ़ा नुकसान का मालिक अल्लाह की ज़ात है, बीमारी आती है तो अल्लाह की तरफ से, बीमारी जाती है तो अल्लाह की तरफ से ही जाती है, वही शाफी है, वही इंसान को बीमार करने वाला है, वही इंसान को शफा देने वाला है, उसी के फैसले हैं, उसी के अहकाम हैं, उसी की चलती है और वही जो चाहता है वो करता है, फ़ालुल लिमा युरीद है। तो लिहाजा इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह ताला की तकदीर पर खुश रहे, राजी रहे और उसके खुद अपने सारे मामलात कर दे अल्लाह पे भरोसा करते हुए, जायज़ वसाइल और असबाब इख्तियार करके, हिफ्ज़े मा तकद्दुम के लिए भी और बीमारी आ जाने के बाद भी वो जो है उनको इस्तेमाल करे तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला उसको शिफा देगा। इलाज मुआलजा में तबीब से मुतलका चंद आदाब में अगर हम बात करें तो इस्लाम ने मुआलिज यानी जो डॉक्टर और तबीब और हकीम होता है इलाज करने वाला, उसके लिए बहुत सारे आदाब और जो चीज़ें हैं वो जिक्र की हैं, जैसा कि हम चंद एक की तरफ इंशाल्लाह इशारा करेंगे। जैसा कि सबसे पहली बात तो ये है कि मुआलिज जो है, डॉक्टर हो, हकीम हो, तबीब हो, इलाज करने वाला, इलम तजर्बा तजुर्बा और तिब के बड़े और छोटे हर तरह के मसाइल पे दस्तक रखने वाला, यानी जो मुआलिज है, डॉक्टर है, तबीब है, हकीम है, वो तजर्बाकार हो, साहिब इलम हो और जो उसका फन है, अगर वो मतलब के डॉक्टर है तब भी, हकीम है तो तब भी, अपने फन के अंदर छोटे और बड़े मसाइल से आगाह हो। अगर एक आदमी अपने आप को मुआलिज कहता है, उसके पास इलम नहीं है लेकिन तजुर्बा है, तो ये भी मुआलिज नहीं है। और अगर इलम है तजुर्बा नहीं है तो ये भी ये मुआलिज नहीं है। और अगर उसको अपने फन के अंदर मोटी और बड़ी, छोटी और बड़ी चीजों का इलम नहीं, मसाइल का,
उस पर दस्तस नहीं है, उसकी आगाही नहीं है, तो ये भी मुआलिज नहीं है। और अगर कोई आदमी नीम हकीम, आधा डॉक्टर आधा हकीम आधा मुआलिज अगर किसी का इलाज करता है और कोई नुकसान हो जाता है तो शरी नुक्ता नजर में वो आदमी जिम्मेदार है, वो आदमी जिम्मेदार है। हजरत अमर बिन शुआइब अन अबी अन जद्दी रिवायत है अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस से, कहते हैं अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाला, बेशक रसूल करीम अलैहि सलाम ने फरमाया मन ततब्बबा वला युलम मिनहु तिब्बुन फहुवा दामिन, फरमाया कि जो शख्स इलाज करे हालांकि वो मारूफ मुआलिज नहीं, हालांकि वो मारूफ इलाज करने वाला नहीं है, वला युलम मिनहु तिब्बुन, उसके बारे में ये पता ही नहीं लोगों को ये डॉक्टर है ये हकीम है, यानी वो मुआलिज है नहीं लेकिन इलाज करता है, फहुवा दामिनुन, तो नबी साहब ने फरमाया वो दामिन है और वो जिम्मेदार है। अगर किसी का उजुब काट देता है, अगर किसी की अंतड़ियां काट देता है, अगर किसी का कोई नुकसान कर देता है तो शरीयत की रूह में शरीयत की रोशनी में शरी नुक्ता नजर से वो जामिन है, वो नुकसान उसकी दियत देगा, उसकी दियत देगा। और आप जानते हैं कि इंसान के जो आज़ा हैं उनकी मुख्तलिफ दियतें हैं, पूरे हाथ के 50 ऊंट हैं, पूरे हाथ के 50 ऊंट हैं और दोनों हाथों के 100 ऊंट हैं। आप तसव्वुर करें कि इस दौर के अंदर एक ऊंट की कीमत कितनी है, एक ऊंट की कीमत क्या है, और फिर 5 ऊंट अगर एक हाथ खराब करता है किसी मरीज का तो उसको 5 ऊंट जो है वो दियत देनी पड़ेगी। अगर वो डॉक्टर नहीं है, अगर वो हकीम नहीं है, किसी को उसका कोई उसका उज़्र काट देता है या उसका फालिज मतलब उसको खराब ही कर देता है, बिल्कुल नकारा ही कर देता है, तो इस सूरत में वो जिम्मेदार है। हाँ, अलबत्ता यहाँ एक चीज काबिले वजाहत है, वो ये है कि अगर डॉक्टर और हकीम वाक़ियतन ही तजर्बाकार भी हो, माहिर भी हो, साहिब इलम भी हो और अपने इस फन के अंदर बारीक बारीक मसाइल पे भी उसको आगाही हो, दस्तरस हो और जानता हो, फिर अगर उसको जानबूझकर नहीं, अगर उससे कोई खराबी हो जाती है तो वो जामिन नहीं, यानी कि उसका इरादा नहीं था, उसका इरादा मरीज को ठीक करना ही था, इलाज करना ही था और वो मुतखस्सिस भी है, एक्सपर्ट भी है अपने मैदान में और बहुत बड़ा डॉक्टर है, मारूफ है, इलाज सही करता है, उसकी नीयत भी ठीक है, अगर इस सूरत में उससे किसी मरीज का नुकसान हो जाता है तो उसका जामिन नहीं। क्योंकि हदीस के अंदर ये मन ततम बाबा, जिसने अपने आप को डॉक्टर जाहिर किया, जिसने अपने आप को डॉक्टर और हकीम जाहिर किया। और इस मुनासबत से एक मैं वाकया यहाँ ऐड करता हूं, और वो ये है कि एक आदमी था, वो जा रहा था, उसने देखा कि एक ऊंट जो है, ऊंट आप जानते हैं कि ऊंट बहुत बड़ा जानवर है और इंसान पे पांव रख दे तो इंसान को मार देता है, उसके गले में खरबूजा फंस गया। खरबूजों के खेत से खरबूजे खाते खाते ऊंट के गले में खरबूजा फंस गया। अब वहां जो जिम्मेदार लोग मौजूद थे, जो चराने वाले थे, उन्होंने कहा कि जी, उनमें से किसी ने मशवरा दिया कि आप ऐसा करो कि आप एक बोरी ले आओ, बोरी जिसमें आलू वगैरह डाले जाते हैं, जो मोटी बोरियां होती हैं, वो इस ऊंट के गले में इर्द गिर्द लपेट कर लोहे का या लकड़ी का बहुत बड़ा जो थौड़ा होता है वो आप इस पर मारो, एक दफा मारो, दो दफा मारो तो वो फंस जाए, वो टूट जाएगा खरबूजा, खरबूजा टूट जाएगा तो इसका गला साफ हो जाएगा। उन्होंने ऐसा ही किया, उन्होंने उस ऊंट के गले के इर्द गिर्द जो है वो बोरी लपेटी, कोई कपड़ा वगैरह लपेटा और ऊपर उन्होंने वो लकड़ी का जो बहुत बड़ा थौड़ा था या कोई भी चीज थी वो मारी, तो उसका खरबूजा जो गले में फंसा हुआ था वो निकल गया और वो ऊंट बिल्कुल सेहतमंद हो गया। अब ये बंदा सारा जो माजरा है वो देख रहा था, सारा वाक्या देख रहा था। अब इस बंदे के दिल के अंदर, इसके मन में लड्डू फूटे, आप ये कह सकते हैं, यानी इसके मन के अंदर ये पैदा हुआ कि लो भी अब हम भी हकीम हुआ, यानी इसने दिल में कहा लो आज के बाद हम भी हकीम बन गया। हकीम कैसे बन गया, इसने देखा कि वो ऊंट के गले का इलाज कर रहे हैं, अब कहां ऊंट और कहां इंसान, तो उसके गले में तो खरबूजा फंसा हुआ था, तो इस बंदे ने समझ लिया कि शायद ये जो गिलड की बीमारी होती है जिससे गला सूज जाता है, आप जानते बाद इंसानों के गले यहां सूजे होते हैं, यहां तक पहुंचे होते हैं,
इसको कहते हैं गिलट की बीमारी। तो उसने आकर ना एक गांव के अंदर, एक देहात के अंदर दुकान के सामने बोर्ड लेके लगा दिया, कहने लगा कि किसी भी तरह की गिलट की बीमारी हो, मर्द को औरत को हो, उसका इलाज किया जाता है। हर तरह की गिलट की बीमारी का इलाज होता है। अब ये अल्लाह का बंदा देख रहा था ऊंट को, इसने बंदों पे अप्लाई करना शुरू कर दिया। तो सबसे पहले एक माई आई, एक बूढ़ी अम्मा, बड़ी उम्र की, उम्र रसीदा, जिसकी जैसे हमारे यहाँ कहते हैं ना कब्र में टांगे थी, वो आ गई। उसको गिलट की बीमारी थी। तो इस बंदे ने ना उस माई का इलाज उस ऊंट की तरह करना शुरू कर दिया। हालांकि ऊंट एक बहुत बड़ा हैवी किस्म का जानवर है, उसको एक दो थोड़े क्या करते हैं। तो इसने माई के गले पे कपड़ा बांधा, बोरी बांधी, और वही थोड़ा जिसके साथ उन्होंने ऊंट का खरबूजा तोड़ा था गले का, उससे माई की गिलड़ की बीमारी का इलाज करने लग गया। जब पहला थोड़ा जोर से मारा माई के गले पर, तो माई अगले जान पहुंच गई और माई फौत हो गई। अब उस माई के बेटों ने, रिश्तेदारों ने पकड़ लिया इस हकीम साहब को, नीम हकीम साहब को, और उन्होंने कहा कि इसको पकड़ो और इसको सजा दो। जब दो चार जूते मारे तो बाद ने कहा कि छोड़ो यार, माई तो पहले ही उसकी कब्र में टांगे थी, क्या इसको करोगे, इसको कहो कि वहां इस माई की कब्र खुदवाओ इससे, यानी इससे कब्र माई की खुदवाओ। पथरीली जमीन थी, गर्मी का मौसम था, मई जून का महीना था। अब ये नीम हकीम साहब इलाज भी किया माई का और मारा भी, और उसकी कब्र भी खुदाई कर रहे हैं उसकी। अच्छा, उन्होंने क्या किया, जब इसने कब्र खोद ली माई की, उन्होंने दो चार इसको डंडे मारे और भगा दिया। अब ये बस करने वाला फिर भी नहीं, इसने अगले गांव में जाके फिर जो है वो ऐलान लगा दिया कि गिलट की बीमारी का इलाज किया जाता है, यानी दूर जाके कहीं जिन लोगों को पता ना हो इस वाके का। तो वहां एक बाबे का केस आ गया, बड़ी उम्र का बुजुर्ग और बाबा था, उसका केस आ गया। तो इसने कहा कि, उन्होंने कहा हाँ जी आप इलाज करते हैं गिलड़ की बीमारी का, इसने कहा हाँ जी मैं इलाज करता हूं। उसने कहा एक शर्त पे इलाज करूंगा, एक शर्त पे इलाज करूंगा, और वो शर्त ये है कि मुझे कब्र ना इसकी खुदवाना मुझसे, यानी ये हकीम साहब पहले ही सुना रहे हैं, कहते हैं कि इस शर्त पे इसका इलाज करूंगा गिलड़ की बीमारी का कि मुझसे इसकी कब्र ना खुदवाना। उन्होंने कहा पकड़ो इसको, ये तो अभी कब्र खोदने की बातें कर रहा है, तो ये इलाज क्या करेगा। भाग निकला फिर वहां से, जूता भी नहीं पकड़ा और भाग निकला। ये वाक्य अक्सर किताबों में जिक्र किया जाता है, वल्लाहु आलम इसकी सेहत के बारे में, लेकिन ये अमरे वाक्य है। ये इस दौर के अंदर हमारे यहाँ ऐसा ही होता है, जो दो चार किसी जो दो चार दिन किसी डॉक्टर के पास लगा लेता है, किसी हकीम के पास लगा लेता है, वो अपनी दुकानदारी वहां खोल के बैठ जाता है और सामने लिख देते हैं MBBS फुलां BBS, और अगर जाके पूछ लेना उससे डिग्री कोई है तुम्हारे पास। अल्लाह जानता है आधे पाकिस्तान में डॉक्टर ऐसे हैं जिनके पास MBBS तो क्या है, कोई डिप्लोमा शिप्लोमा तो क्या है, उनके पास कुछ भी नहीं है, कुछ डिग्री, कुछ मैट अंडर मैट्रिक है, कुछ भी नहीं उनके पास है, और वो डॉक्टरी की दुकान खोल पे बैठे हुए लोगों को टीके इंजेक्शन लगा रहे हैं, लोगों को मेडिसिन दे रहे हैं, और आप देखें कि उनकी वजह से देहातों के कितने लोग मर रहे हैं। और इसी तरह जो है वो बहुत सारे ऐसे हकीम बनकर बैठे हुए हैं जो तजर्बे कर करके लोगों को कुश्ते दे रहे हैं और लोगों को जो है वो दवाइयां दे रहे हैं। तो बड़ी अजीब अजीब सी कैफियत है। तो इस सूरत में नबी करीम अलैहिस्सलाम की तालीमात क्या हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन ततब्बा वला युलम मिनहु तिब्बुन, जिसने हकीम बनने की कोशिश की, डॉक्टर बनने की कोशिश की, इलाज करने की कोशिश की, हालांकि वो मुआलिज नहीं है, डॉक्टर नहीं है, हकीम नहीं है, लेकिन अपने आप को जाहिर कर रहा है, तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया फहुवा दामिनुन, तो वो जिम्मेदार है। लेकिन मैंने आपको बताया अगर कोई मुतखसिस है, डॉक्टर है और अपने फन को जानता है और मतलब मोतबर आदमी है, अमानतदार है, और उसके किसी किस्म की लापरवाही नहीं हुई उससे, अगर फिर कोई नुकसान हो जाता है मरीज का, तो इस सूरत में वो जामिन नहीं, क्योंकि हदीस के अंदर है जो तबीब नहीं है, जो मुतखसिस नहीं है, जो एक्सपर्ट नहीं है, तजर्बाकार नहीं है, वो अगर ऐसा करता है तो वो जामिन है, लेकिन इसका मतलब जो है वो जामिन नहीं होगा। ये हदीस का मफहूम मुखालिफ इसका यही है। तो दौरे हाजर में हम ये कह सकते हैं कि उसके पास मेडिकल या तिब की मोतबर और काबिल एतमाद डिग्री होने के साथ साथ तजर्बा भी हो, और उसके पास प्रूफ के तौर पर हुकूमत या किसी मोतबर और मारूफ इदारे की तरफ से सर्टिफिकेट भी हो।
तो ये चीजें होनी चाहिए। अच्छा, दूसरा अदब क्या है? वो ये है कि मुआलिज अपने काम में मुखलिस हो, मुआलिज अपने काम में मुखलिस होना चाहिए। मुखलिस मतलब ये है कि खुलूस से वो काम करें, ये ना हो कि मरीजों से पैसा बटोरना मकसूद हो, इलाज मकसूद ना हो, उनकी खैरखाई मकसूद ना हो। बस ये है कि मुझसे ये समझ ले कि मुझे तो पैसों से सरोकार है, मरीज को शफा मिले या ना मिले, मरीज का इलाज हो या ना हो। अमानतदार होना चाहिए, खाइन नहीं होना चाहिए, लोगों के राजों पे पर्दा डालने वाला हो, अमानतदारी से काम ले और दूसरों के हकूक की हिफाजत करने वाला हो। इस कदर अमानतदार हो कि जो हक हो सच हो वही कहे। यहाँ एक बड़ी इंतहाई अहम बात है, आपके जहन में सवाल आता होगा कि यहाँ अमानतदारी और ये इखलास और ये चीजों का यहाँ क्या असूल है। आप जानते हैं कि बहुत सारे डॉक्टर हजरात ऐसे हैं जो पैसे लेने के लिए ऐसी बीमारी बताते हैं जो उसके अंदर होती नहीं, मरीज के अंदर। हकीम साहब को अगर आप नब्ज दिखा दें तो आपको कहेंगे आपका पेशाब पीला आता है, आपको फुला होता है, आपके पेशाब का रंग ये है, आपकी आंखें जर्द हैं, आप ये करते हो, आप वो करते हो, मतलब ये तो ऐसे कह दें आप कि जैसे जो है वो आदमी, आप जानते हैं आप पीला पेशाब आना ये तो कोई बड़ी बात ही नहीं, लेकिन आप वो बुनियादी चीजें बताते हैं जो हर एक के अंदर होती हैं और ये अमूमन होती हैं जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, मतलब ऐसी चीजें और बंदे के अंदर होती भी हैं। बंदा कहता है यार इस बंदे ने मुझे सेम वही चीजें बताई हैं और उसने भी सेम वही रट्टी होती है, उसने भी हर बंदे को वही बतानी होती है। तो अब मुझे बताएं कि ये क्या खयानत नहीं, क्या ये खयानत नहीं है कि उसको वो जो है वो कहता है जी तुझे ये है, तुझे ये है, तुझे ये है, बवासीर है, फुलां है, ये है, वो गिन के 20 बीमारियां बता देता है, हालांकि उस बंदे को कोई मामूली सा मर्ज होता है। लेकिन जैसे वो लाहौरी रक्षा पर घुमाते हैं ना, लाहौर वाले जैसे रक्षे पे घुमाते हैं ना, अगर आपने सिर्फ एक एकड़ के फासले पे जाना हो ना, यानी आपने अगर किसी ऑफिस में जाना है, किसी सरकारी इदारे में जाना है, आप रक्षे वाले से पूछते हैं ना जी मैंने फलां जगह जाना है, अगर बिल्कुल वो पास होगा ना तो आपको सीधा नहीं लेके जाएगा, बल्कि वो आपको ऊपर से घुमा के लाएगा ताकि 500 रुपया आपसे पूरा कर ले। सीधा अगर आपको ले गया तो आप कहेंगे ले ये तो जगह खड़ी है और आप इसके 500 रुपया मांग रहे हैं, तो फिर क्या करता है वो, फिर रक्षे वाला ऊपर से घुमा के थोड़ा बड़ा चक्कर लेकर आता है, हालांकि उसने आना बिल्कुल 2 कदम के फासले पे होना होता है, और बसा औकात अल्लाह जानता है जगह बिल्कुल करीब होती है, बंदा चल के जा सकता है, वो कहता है बैठो जरा 300 रुपया लगेगा मैं आपको ले जाता हूँ, सीधा नहीं जाएगा ऊपर से आ जाएगा। तो ये रक्षे वाले आप देख लें ऐसी कहानी डालते हैं बंदे को, तो हकीम और ये डॉक्टर आजाद तो इससे भी आगे हैं। और मैं जब ये बात कर रहा हूं तो बाज झूठी रिपोर्टें बनाते हैं, बाज झूठी रिपोर्टें बना के लोगों के पर्चे करवाते हैं, ऐसे ही कोई जाके सर पे ब्लेड मार के डॉक्टर को पैसे दे के रिपोर्ट बनवा लेता है और जाके कहता है जी डॉक्टर साहब कहते हैं जी ये मरीज वाकई इसको फलां चीज से मारा गया, हालांकि उस चीज से उसको मारा ही नहीं गया होता। तो ये खयानत है, ये खयानत है। अगर इस शोबे के अंदर आप हैं तो ये इंतहाई मोहतरम शोबा है, इसके अंदर जानें बचाई जाती हैं, इसके अंदर जानें गवाई नहीं जाती, इसके अंदर जानें बचाना आपका असल मकसद और हदफ है। और अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है मन अहियाहा फकअन्नमा अहयन्नास जमीअ, जिसने एक जान को बचाया उसने पूरी इंसानियत को बचाया। लेकिन एक इंसान इंसानों की जानों के साथ ऐसे खेल रहा है कि जैसे कुत्ते बिल्ले का खेल हो, ये कौन सा ये पेशा है और ये कौन सा उम्मत के साथ खैरखाई है और ये कौन सी इंसानियत की हमदर्दी है कि आप उसको जहर का टीका लगा दें, आप उसको एक्सपायर दवाई दे दें, एक्सपायर जो हो चुकी है आप उसको एक्सपायर इंजेक्शन लगा दें, आप उसको उस हालत में इंजेक्शन लगाएंगे जिस हालत में इंजेक्शन लगाना नहीं चाहिए, ये अमानतदारी नहीं। तो अमानतदार हो, हक और सच हो वही बताए। अब मसलन मैं आपको इसकी एक आम मिसाल देता हूं, कुछ डॉक्टर ऐसे हैं जो मंसूबाबंदी वालों के साथ मिले हुए हैं और वो जब देखते हैं कि इनके बच्चे 2 हैं तो कहते हैं जी तीसरा बच्चा जब होता है कहते हैं जी आपको इस काते हमल करवाना पड़ेगा, आपको इस काते हमल करवाना पड़ेगा वगरना ये इसकी माँ को खतरा है, बच्चे की माँ को खतरा है, ये मर जाएगी, ये फौत हो जाएगी, हालांकि वो असल में खबीस मिला हुआ है मनसूबाबंदी वालों के साथ जो कहते हैं कि बच्चे 2 ही अच्छे हैं। और इसी तरह इसके बरक्स अगर बच्चा नॉर्मली पैदा होना हो, नॉर्मल कोई केस हो तो उसको बड़े अपने अपने पेट पे ले जाते हैं,
कहते हैं जी आपका बड़ा ऑपरेशन होगा, इसके बगैर आपका बच्चा नहीं पैदा हो सकता, सिर्फ पैसे लेने के लिए। ये सब क्या है? ये मुसलमान की मुसलमान के साथ खयानत की मिसालें मैं आपके सामने जिक्र कर रहा हूं, और ये चंद झलकियां हैं, वगरना इससे बड़े बड़े केस मौजूद हैं हॉस्पिटल के अंदर और अस्पतालों के अंदर, और जो डॉक्टरों ने अपने क्लिनिक वगैरह बनाए हुए हैं वहां, ये इससे बड़ी बड़ी चीजें मौजूद हैं। ये तो मैं आपको चंद एक मिसालें इसकी झलकियां दे रहा हूं। बेहतरीन इलाज और नतीजे के लिए अपनी तमाम तसलाहितों को बुरुएकार लाए। अगर एक मरीज उसके पास आ गया ना, तो उसको अपनी पूरी कोशिश करनी चाहिए कि ये मरीज मुझसे बच जाए। ये नहीं होना चाहिए कि वो कहे कि मुझे इसके लिए मेहनत करनी पड़ेगी, इसका ऑपरेशन थोड़ा ज्यादा देर करना पड़ेगा, लिहाजा टीका लगाओ इसको अगले जान पहुंचाओ, बजाय इसके कि ये सरकारी हॉस्पिटल है, अब मैं क्यों खपता रहा हूं, इसका इलाज तो फ्री हो रहा है। या उसको कह दिया आप ऐसा करो, यहां आपका इलाज मुमकिन नहीं, टाइम चाहिए, आप मेरे क्लिनिक पे ले आओ, मेरे क्लिनिक पे ले आओ, वहां मैं इनको बड़े आराम से चेक करूंगा और आराम से इनको दवाई दूंगा, तजवीज दूंगा, सब कुछ करूंगा, यहाँ मेरे पास टाइम महदूद है, मरीज ज्यादा है, ज्यादा क्लिनिक पे आ जाओ, क्योंकि यहाँ सरकारी इलाज हो रहा है और वहां क्लिनिक पे जाके उसकी माशाल्लाह पर्ची की फीस ही 2000 है। तो जब उसके पास कोई मरीज आए तो उसका मकसद उसको बचाना होना चाहिए। और आप जानते हैं कि जिसका कोई अजीज अपना बेटा बीमार हो तो उसकी कैफियत क्या होती है। आप तसव्वुर करें कि अगर आप में से, हम में से किसी का बेटा अल्लाह ना करे बीमार हो जाए, तो उसकी कैफियत ही होती है, वो कहता है मेरी सारी दौलत ले लो, मेरे बेटे को बचा लो। तो यही एक डॉक्टर की कैफियत होनी चाहिए जब कोई मुसलमान उसके सामने बतौर मरीज के पेश होता है। टिब और मरीज से मुतलका शरी अहकाम सबसे नहीं तो कम अज कम अक्सर से वाकिफ होना चाहिए। यह एक इंतहाई अहम पॉइंट है जिसको आज नजरअंदाज कर दिया जाता है। किस तरह नजरअंदाज कर दिया जाता है कि एक डॉक्टर है, MBBS डॉक्टर है, लेकिन शरी अहकाम और शरी मसाइल पे जीरो है। अगर कोई मरीज उससे पूछ लेता है कि डॉक्टर साहब क्या मैं इस हालत में रोजा रख सकता हूं, डॉक्टर साहब को क्या पता भाई उसकी जाने बला, जैसे वो पंजाबी में कहते हैं ना, गधे को क्या पता गुलकंद क्या चीज होती है। तो डॉक्टर साहब को क्या पता है भाई कि रोजा क्या चीज होती है, कब रोजा रखना है, कब रोजा छोड़ना है, और शरीयत में रुख्सतें क्या हैं। अगर एक औरत कहती है कि मतलब कि शरीयत की रोशनी में क्या इस्काते हमल हो सकता है कि नहीं, कौन सी कैफियत और सूरतें हैं कि जिनमें इस्काते हमल जायज है और किन में जायज नहीं है, ये डॉक्टर आपको बताएगा भाई। वो तो डॉक्टर बेचारा, उसको अलीफ का नाम कोका कुछ आता ही नहीं। तो लिहाजा ये इंतहाई अहम शोबा है, वो हिकमत का शोबा हो, वो डॉक्टरी का शोबा हो, यहां तरह तरह के लोग आपके पास आते हैं। तो सबसे पहले आपको दीनी तालीमात से जो है वो आरास्ता होना चाहिए, क्योंकि आपके पास लोग आकर तहारत के मसाइल पूछेंगे कि मुझे जी आप, अगर आपके पास कोई ऐसा मरीज आता है जिसको पेशाब के कतरात मुसलसल जारी रहते हैं, आप उसको उस अंदाज से बताएं। अगर आपके पास कोई ऐसी औरत आती है जिसके खास मसाइल हैं, आप उसको उसके अंदाज में बताएं। लेकिन आप मुझे बताएं, बसा औकात एक आलिम जो है इन चीजों को, बारीकियों को नहीं जानता, लेकिन अगर डॉक्टर और आलिम होगा तो ये और ज्यादा उसके अंदर बेहतरी होगी। लेकिन अगर सब मसाइल नहीं तो कम से कम जो बुनियादी मसाइल हैं। तो हम बात कर रहे थे कि तिब और मरीज से मुतलका शरी अहकाम सबसे नहीं तो कम अज कम अक्सर से वाकिफ हो, क्योंकि लोग इससे, इस हवाले से सवाल करेंगे कि फलां हालत में रोजा रख सकता हूं कि नहीं। इसी तरह तहारत, इस्काते हमल, रजात वगैरह के मसाइल और शरी रुख्तों के, रुख्तों से खसूसन आगाही हो, मतलब जो शरीयत में रुख्तें रखी गई मरीजों के लिए, बीमारों के लिए, वो कौन कौन सी हैं, ये इसको पता होना चाहिए, ताकि उस मरीज को उस हिसाब से दवाई दे। उस मसलन मिसाल के तौर पर अब जो है मैं एक, आप इसको एक आम मिसाल देता हूँ। कुछ बीमारियां ऐसी हैं जिसके लिए इनहेलर वगैरह इस्तेमाल होते हैं, जिसको हमारे यहाँ वो अरबी में बखाक भी कहते हैं, इनहेलर जो मतलब के सांस के जरिए उसको खींचा जाता है। अब सऊदी बहुत से उलमा का फतवा ये है कि इनहेलर जो है वो इस्तेमाल हो सकता है, यानी आप उसको सांस की प्रॉब्लम हो या इस तरह की कई, और नाक के लिए भी इस्तेमाल होता है, जुकाम के लिए भी इस्तेमाल होता है। अब सऊदी बहुत सारे उलमा का फतवा ये है, जिसमें अलामा इब्ने उसैमीन भी हैं और भी कई उलमा है, कि इनहेलर आप इस्तेमाल कर सकते हैं रोजे की हालत में, लेकिन गोली शरबत वगैरह आप नहीं ले सकते, चूंकि वो हलक से नीचे उतरता है और ये सिर्फ इसका एक धुआं टैप जाता है, लेकिन इससे रोजा नहीं टूटता।
अब अगर डॉक्टर साहब को यही पता ही नहीं है इन उलमा के फतावा जात और इन रुख्सतों का, मसलन अब उसको पता है जी आपने मरीज को कहता है कि आपने हर सूरत में 1 घंटे के बाद दवाई लेनी है, 2 घंटों के बाद दवाई लेनी है, मेडिसिन आपने ये खानी है। अब अगर उसको ये पता हो कि इनहेलर इस्तेमाल हो सकता है तो वो बजाय इसके कि वो गोली में दे उसको इनहेलर में दे दे, बात समझ ना, यानी बजाय खाने के वो सूंघने में दे दे, वो खींचने में दे दे। तो ये चीजें, मैं जिस चीज को असल में टच करना चाहता हूं वो ये है कि अगर तमाम शरीय अहकाम नहीं तो कम से कम जो शरीयत की रुख्सतें हैं, तहारत से मुतल्लिका अहकाम है, उनसे तो इसको आगाही होनी चाहिए ताकि वो आपने पास आने वाले मरीजों को उस हिसाब से उनके लिए मेडिसिन तजवीज करे, उनके लिए अद्वियात तजवीज करे और ये सारी चीजें उनके लिए रखे। इसी तरह एक डॉक्टर जो है, एक हकीम जो है, आला अखलाक का मालिक होना चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ लोग इसके बरक्स होते हैं, हमारे यहाँ लोग इसके बरक्स हैं। अल्लाह जानता है बड़े बड़े हॉस्पिटल्स वगैरह, बड़ी बड़ी जगहों पे आप जाएंगे तो ये लोग जो अपने आप को पढ़ा लिखा समझते हैं, उनमें से बहुत सारे डॉक्टर वो मरीजों से सलाम लेना भी गुवारा नहीं करते। यानी आप तसव्वुर करें, हंसकर देखना तो दूर की बात है, उनसे सलाम लेना भी गुवारा नहीं करते। और मैंने अपनी आंखों से ऐसे डॉक्टर देखे हैं, अगर भूल कर किसी मरीज से सलाम ले लें तो बाद जाके 5-5 मिनट हाथ धोते रहते हैं। और ऐसे भी मैंने डॉक्टर देखे हैं कि जो जब अपने क्लिनिक में आते हैं तो सारे मरीजों से मुसाफा करते हैं और उनको हंस कर सलाम लेते हैं। मुझे बताएं, अगर आप मरीज हूं, मैं मरीज हूं, हम किसी डॉक्टर के क्लिनिक पे बैठे हों और डॉक्टर ऐसी कैफियत में अपने क्लिनिक में दाखिल हो कि जैसे किसी को डराना होता है, जैसे किसी को डराना होता है, और मरीज की कैफियत जो होती है आप जानते हैं कि जिस कैफियत में मरीज होता है उस कैफियत में तो उसको हौसला चाहिए, उसको कोई ऐसा बंदा चाहिए जो उसको हंस कर सलाम ले, उससे मुसाफा करे, उसको हौसला दे, उसको तस्कीन दे, उसकी हौसला अफजाई करे। लेकिन अगर उसके माथे ऐसा डॉक्टर लग जाए कि जिसका खुद मुंह रोने वाला हो, जो खुद डराने वाला हो, मुझे बताएं उस मरीज का मर्ज बढ़ेगा या कम होगा? लेकिन अफसोस की बात है कि हमारे पाकिस्तान हो या पाको हिंद, जहां भी आप देखें, लेकिन इसके अलावा बहुत सारे ममालिक के अंदर हमने देखा डॉक्टर बाकायदा मरीजों की ढांस बंधाते हैं, उनसे हंस कर बल्कि तंजो मजाक भी कर लेते हैं ताकि इसकी हौसला अफजाई की जाए, इसको तसल्ली दी जाए, इसको इसकी बीमारी भूल जाए। और यकीन जाने बाग डॉक्टर ऐसे हैं कि जो मरीज का इलाज भी करते हैं उसको दोस्ताना माहौल के साथ उसका इलाज भी कर देते हैं। लेकिन हमारे यहाँ तो अल्लाह जानता है डॉक्टर समझा ही उसको जाता है कि जो बिल्कुल अपना मुंह ऐसे करके रखे जैसे किसी को डराना होता है, यानी वो समझते हैं कि शायद ये डॉक्टरी का शोभा ही ऐसा है कि ऐसे मुंह करके रखो हर वक्त, किसी को हंसना नहीं, किसी के सामने हंसना नहीं, हमने ये कैफियत बना के रखनी। यानी ये पढ़े लिखे लोगों का ये मेयार है कि आपने किसी को हंसकर भी नहीं दिखाना। नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि तबस्सुम का फी वजही का लका सदका, आपने फरमाया ला तहकिरन्ना मिनल मारूफी शैया, कोई नेकी हकीर ना जानो, तुम्हारा अपने भाई के चेहरे पे मुस्कुराहट पैदा कर देना भी तुम्हारे लिए सदका है। लेकिन यहां तो इसके बरक्स मामला चल रहा है कि यहां आप देखेंगे बहुत सारे डॉक्टर जो हैं वो सबसे घटिया लोग आपको नजर आएंगे अखलाक के मामले में। लेकिन मैंने जैसे बताया है कुछ अच्छे लोग भी मौजूद हैं जो जब अपने क्लिनिक में आते हैं, अपनी जगह पे आते हैं तो तमाम मरीजों से मुसाफा करते हैं, उनको हंस कर उनके हाल चाल पूछते हैं, आधा मर्ज तो इंसान का ऐसे ही खत्म हो जाता है। लेकिन अगर जैसे मैंने बताया दूसरी तरह का डॉक्टर आ जाए तो आधा मर्ज बढ़ जाता है, डबल हो जाता है। मुतवाजे होना चाहिए, तवाजो हो, अगर अल्लाह ने आपको इतना बड़ा ओहदा दे दिया है ना, इलम दिया है, आप इलाज कर रहे हैं, आप इसको पेशा ना समझें, इसको इबादत समझ कर करें। अल्लाह जानता है अगर आप इस पेशे को इबादत समझकर करते हैं, यकीन जानिए उस अल्लाह के फरमान के मुताबिक मन अहया फकअन्नमा जमिया, आप एक जान को नहीं बचा रहे, आप पूरी इंसानियत को बचा रहे। आप मरीजों की दुआएं लेंगे, मरीज आपकी अल्लाह जानता है, उन मरीजों में कई ऐसे मरीज भी होंगे जो रात को तहज्जुद पढ़ते होंगे, उन मरीजों में कोई ऐसे भी होंगे जो तदरीस और लोगों को हदीस पढ़ाते होंगे, लोगों को कुरान पढ़ाते होंगे, अल्लाह अल्लाह करने वाले हैं, किसी एक ही दुआ भी आपको लग गई, यकीन जानिए ये आपकी कामयाबी है। लेकिन अगर इसके बरक्स सारे मरीज आपके लिए बद दुआ करते रहें, आपके बारे में बुरा भला कहते रहें, तो आप खुद सोचें कि अगर आप इस तरह के डॉक्टर हैं कि मरीज आपसे उठने के बाद आपके बद दुआएं दे, तो फिर आप खुद देख सकते हैं कि उस बंदे की कैफियत क्या होगी कि जिसके लिए मरीज बद दुआएं करें।
मरीज का हौसला बढ़ाने वाला हो, कम करने वाला, मरीजों को मायूस करने वाला ना। हर मरीज को कह रहा तूने नहीं बचना, हर मरीज का हाथ चेक करते कहता तू गया। जैसे वो खवातीन होती है ना, बाज खवातीन ऐसी होती हैं कि घर के अंदर जाए ना तो मरीज जो ना भी मरने वाला उसको मार देती है, कहती है हाय नहीं हमारे बाबे को भी यही मर्ज था, 3 दिन नहीं निकाले उसने, हमारे बाबे को भी यही मसला था, 3 दिन नहीं निकले, फौत हो गया। वो मरीज बेचारा जब ये सुनता है तो कहता है मैं भी गया। और फिर बास ऐसी होती कि उनके अंदर शर्म वाली बात ही नहीं होती, मरीज के पास बैठ के ये कह रही होती, कहती है नहीं क्या हुआ इसको, कहती इसको ये मसला, ओ ये हमारे मोहल्ले में भी एक बाबे को था, वो भी 4 दिन के बाद अगले जान पहुंच गया। यानी बजाय इसके कि आप मरीज की यादत के लिए गए तो उसकी हौसला अफजाई करें, आप उसको ये सुना रहे हैं कि ये मर्ज बड़ा खतरनाक है, ये तो ऐसे हो जाएगा, इसमें तो बंदा जिंदा ही नहीं रहता, 3 बंदों को लगा, तीनों के तीनों फौत हो गए, या इसका मतलब ये है कि चौथा आप लेने आ गए, यानी ये भी उनके साथ गया। अल्लाहुल मुस्तहान, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अपने शोबे के साथ साथ दूसरे शोबा जात का भी एहतराम करने वाला, लिहाजा जिस चीज का उसे इलम ना हो उसे अपने से ज्यादा इलम वाले से पूछे। अगर किसी का ऑपरेशन कर रहा है, जहां से चीज समझ नहीं आ रही वहां अपने से बड़े डॉक्टर से पूछ लेने में कोई बड़ी बात नहीं है। जैसे इलम के अंदर अल्लाह फरमाता है फौ का कुल्ली दी इल्म आलिम, हर साहब इलम वाले के ऊपर एक इलम वाला होता है, ये आलिम के ऊपर एक आलिम भी होता है। लिहाजा अगर आप डॉक्टर हैं, MBBS हैं, जो भी हैं, लेकिन अगर आपको किसी समझ नहीं आ रही तो दूसरे डॉक्टर से पूछ लें, फोन करके पूछ लें, आप उसको बुला लें। ये ना हो कि आपको समझ नहीं आ रही आप उसका ऑपरेट कर दें, डॉक्टर मरीज का उसको अगले जान पहुंचा दें। अगर नहीं पता तो अपने से बड़े का एहतराम करें, उससे पूछ लें। और अगर आपको कोई आपकी गलती दूसरा बताता है जो आपके शोबे का नहीं, तो अपनी गलती का एतराफ करें। यानी अगर एक किसी बंदे को लग रहा है कि आप गलती कर रहे हैं, हालांकि उस बंदे का शोभा नहीं, आपको कहता है कि डॉक्टर साहब आपकी यहाँ गलती है, तो आप मान लेंगे भाई मेरी गलती है, आप उसको ये कहना शुरू कर दे तेरा शोभा ही नहीं, तू कौन होता है, तू डॉक्टर है कोई भाई। हो सकता है उस चीज का जिसमें आप गलती कर रहे हो उसका ताल्लुक आपके शोबे से ना हो, उसके शोबे से हो। लिहाजा आप अपने शोबे के लोगों जो आपके शोबे से मुताल्लिक हैं उन लोगों का भी एहतराम करें, दूसरों का भी एहतराम करें। अगर कोई आपको अच्छी तजवीज देता है उस तजवीज को आप जो है वो शरा सदर से कबूल करें। अगर आपकी गलती से आपको कोई आगाह करता है तो आप उसके लिए आप उसका शुक्रिया अदा करें। जैसे हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह तआला ने कहा था, हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज फरमाया करते थे रहीम अल्लाह रजुलन अहदा इलैना उयूबना अवाहदा इलैया उयूबी, अल्लाह उस बंदे पे रहम करे जो मेरी तरफ मेरे ऐब ला के मेरे सामने रखता है। राजदान हो, राज फाश करने वाला ना हो, राजदान हो, राज फाश करने वाला डॉक्टर ना हो। यानी किसी मरीजा का इलाज किया, किसी औरत का ऑपरेट किया, जाके दूसरों को बताना शुरू कर दिया, देखो यार फुलां की बीवी तो ऐसे है, फुलां औरत तो ऐसी है, फुलां मर्द ऐसे है, उसके अंदर तो ये बीमारी है, उसके अंदर तो ये खराबी है, उसके अंदर तो फलां ताकत नहीं है, मतलब जाके लोगों को उसके बारे में बताना शुरू कर दे। आप जानते हैं कि ये एक हिकमत और डॉक्टरी का एक ऐसा शोबा है जिसके अंदर बेचारे बड़े बड़े मरीज आते हैं, कुछ ऐसी ऐसी बीमारियों वाले भी आते हैं जो दूसरों को नहीं बेचारे बता सकते, वो डॉक्टर के सामने सारी चीजें खोल के रख देते हैं। लेकिन अगर डॉक्टर ऐसा खबीस और नफ्स हो कि वो रिकॉर्डिंग करके दूसरों को सुनाना शुरू कर दे, वो उसका जो है वो CCTV कैमरे के जरिए उसकी रिकॉर्डिंग करके लोगों को दिखाना शुरू कर दे, या टीका इंजेक्शन लगाने के बहाने से लोगों की वीडियोस बनाए, लोगों की तस्वीरें ख्वातीन की बनाकर और वो उनको शेयर करे, इससे बड़ा खबीस और नफ्स कोई नहीं हो सकता। और कई ऐसे डॉक्टर हैं जो अपने पेशे का भी एहतराम नहीं करते, ख्वातीन को हरासा करते हैं, ब्लैकमेल करते हैं। तो राजदां हो, राज फाश करने वाला ना हो, इसमें बड़ी गुफ्तगू हो सकती है, इससे पूरा लेक्चर हो सकता है, लेकिन हमारा ये मौजू महदूद है, इस वजह से हम इसी पे इक्तफा करते हैं, बाकी सारी चीजें आप जानते हैं। मरीजों की अहम इलाजात उन्हें बताकर उनकी इजाजत से करें। अगर कोई बड़ा स्टेप ले रहा है तो मरीज की इजाजत ले पहले, उससे उसी इजाजत ले कि यहाँ हमें आपका हाथ काटना पड़ेगा, यहाँ हमें ये स्टेप लेना पड़ेगा, क्या आपको ये पसंद है, आप चाहते हैं, और उसके साइड इफेक्ट भी बताएं। अगर वो स्टेप जो ले रहा है, जो इख्तियार कर रहा है मरहला जिसकी तरफ जाना चाह रहा है, ऑपरेट कर रहा है या कोई उज्व काट रहा है, तो उसके साइड इफेक्ट भी बताएं।
जो दवाई दे रहा है उसके साइड इफेक्ट भी बताए कि भाई ये दवाई इसमें आपको चक्कर आएंगे, इसमें आपको गुनूदगी आएगी, इसको आप में फलां आएगा, उसको पता है ना डॉक्टर को, तो बताता क्यों नहीं। अब वो ये कहना शुरू कर दे जी वो दवाई ऐसी हो जिसके अंदर नींद आती हो, इंतहाल इंतहा से ज्यादा हो, कह के तुम ड्राइविंग करना शुरू कर दो। नहीं, उसको कुछ हिदायत दे ताकि वो ये ना हो कि इसकी दवाई लेके कोई और नया काम शुरू हो जाए। तो लिहाजा मरीजों के अहम इलाजात उन्हें बताकर करे और उनकी इजाजत से करे और उनको उसके साइड इफेक्ट भी बताए। नंबर इससे अगला जो है वो हुकूमत और महकमाए सेहत की शुरूत, उनके कवानीन और उनकी तरफ से जारी करदा हिदायत पर अमल करे बशर्ते कि वो शरीयत के खिलाफ ना हो। ये मैंने एक शर्त लगाई है, हुकूमत महकमाए सेहत की शुरूत उनके कवानीन की पासदारी करे, उन पर अमल दरामद करे चाहे अपना क्लिनिक क्यों ना हो, बशर्ते कि वो शरीयत के खिलाफ ना हो। अगर कोई ऐसा कानून है कि वो शरीयत की किसी शिक के खिलाफ है, इस्लामी नुक्ता नजर के खिलाफ है, इस्लामी उसूलों के खिलाफ है, तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है। चाहे वो हुकूमत का कानून हो, चाहे वो किसी इदारे का कानून हो, जिसका भी हो, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। अगर वो इस्लामी कवानीन से टकराता है, अगर वो शरीयत से टकराता है, किताब व सुन्नत से टकराता है, उसकी कोई अहमियत नहीं। आप कहेंगे दलील क्या है? दलील ये है कि नबी अकरम ने फरमाया लाता आता लिमखलूक इन फी मासियत अल खालिक कि मखलूक की इताअत अल्लाह की मासियत में नहीं है। अल्लाह की मासियत में जहां अल्लाह की मासियत और अल्लाह की नाफरमानी हो रही हो वहां मखलूक की इताअत वाजिब नहीं है और ना मखलूक की इताअत जायज है। खैर खा हो, दुआई लिखे तो वाज खत में लिखे, दुआई लिखे तो वाज खत में लिखे। ये ना हो कि ऐसे करके जैसे चोंटियां चल रही हैं, दवाई लिख दे और वहां जब वो मेडिकल स्टोर पे जाए तो वो भी तुक्के से मत दवाई दे देते हैं, आगे जाके बंदा दवाई लेके बचने की बजाय अगले जान पहुंच जाए। जैसे कि बहुत सारे मेडिकल स्टोर पर आप जाते हैं, वहां जो डिस्पेंसर खड़े होते हैं, मतलब वहां जो दवाई देने वाले होते हैं, वो पहला लफज देखते हैं इंग्लिश का, पहला स्पेलिंग क्या है, आगे वो तुक्के से। बाज तो जानते हैं डॉक्टरों की लिखाई वगैरह, उनको समझते हैं, लेकिन अल्लाह जानता है बाज ऐसे भी हैं जो तुक्के से दवाई देते हैं और मरीज लेके अगले जान पहुंच जाता है। जब दवाई गलत जो है वो दी जाएगी, डॉक्टर और लिख रहा है और देने वाला दवाई और तरह दे रहा है, तो फिर उसके साइड इफेक्ट तो होंगे। और बहुत ज्यादा ऐसे मतलब के मेडिकल स्टोर वगैरह बहुत ज्यादा ऐसा मामला होता है वहां, तो उसको चाहिए डॉक्टर साहब को कि थोड़ा वाजे करके लिखे ताकि कोई जो है वो गलती से दवाई गलत ना दे दी जाए। और कोशिश करे कि अद्वियात में ऐसी दवाइयां सेलेक्ट ना करे जो हराम हो या मरीज के लिए ज्यादा नुकसानदेह हो। बस अंग्रेजी दवाइयां जितनी भी हैं अब उनके अंदर साइड इफेक्ट तो होते हैं, लेकिन जो कम साइड इफेक्ट वाली दवाई है, जो कम नुकसान जिसका है या नहीं है, वो दवाई तजवीज करे। यहाँ एक और आम पॉइंट है और वो ये है, और आखिरी है, ये है कि लोगों की माली हालत देखकर दवाई तजवीज करे। लोगों की माली जो पोजीशन है, आया ये मालदार आदमी है, ये थोड़ी अच्छी क्वालिटी की दवाई मतलब के जो महंगी दवाई ले सकता है तो उसको उसी द्वार से दवाई दे। लेकिन अगर एक बार फकीर आदमी है, आप जानते हैं दवाइयां एक ही नाम की दो तरह की होती हैं, सेम दवाई महंगी भी होती है सस्ती भी होती है, सस्ती भी वही काम कर रही होती है, महंगी भी वही काम कर रही होती है, लेकिन ये क्या करते हैं हर मरीज को महंगे वाली लिख के देते हैं और फिर जहां मसलन पेनाडोल है, पैरासीटामोल एक ही काम करती है, वहां दोनों लिख देंगे, वहां क्या करेंगे दोनों लिख देंगे, पैरासीटामोल भी पेनाडोल भी और दो चार और इस काम करने वाली यही फार्मूला सबको लिख देंगे। यानी आप जब पता है आपको कि एक ही काम तीनों गोलियां कर रही हैं तो आप तीन को लिख के दे रहे हैं, आप एक ही लिख कर दें। लेकिन चूंकि मेडिकल स्टोर वालों से उनकी पहले से ही थोड़ा मतलब अंडरस्टैंडिंग होती है और उनकी आपस में जो है वो पहले से ही जैसे मतलब के वो खेल कूद वाले आपस में मिले होते हैं, उनकी आपस में पहले ही मतलब की अंडरस्टैंडिंग होती है, इस वजह से वो मेडिकल स्टोर जो करीब करीब होते हैं ना, कहते हैं आपने ये दवाई लेकर आनी बाहर से और मुझे दिखा के जानी। ये समझते हैं कि हम सारे उल्लू हैं, हमें किसी चीज का पता ही नहीं। डॉक्टर साहब दवाई लिखते हैं जहां पांच दवाइयां काफी है वहां दस लिखते हैं, जहां दो गोलियां काफी हैं वहां उसी तरह की मजीद दो चार कंपनीज की दवाइयां लिख देते हैं ताकि कंपनीज वाले उनको दवाइयां आके दे जाते हैं।
और मेडिकल स्टोर वाले देखते हैं, हाँ जी ये एमबीबीएस डॉक्टर फुलां साहब का ये पैड है, उस पर उनकी ये उनका ये क्लीनर का पैड है, उसके ऊपर दवाइयां लिखी हुई हैं। शाम को जाके उनसे हिसाब कर लेते हैं, हाँ जी मेरे वास्ते से कितने मेरे रेफरेंस से मरीज आए आपके पास, मेरा मेरा जो कमीशन है मुझे दे दो। तो ख्याल करें, अल्लाह से डरना चाहिए ऐसे लोगों को। गरीब आदमी को जहां 200 की दवाई काम कर सकती, वहां 800 की को लिख कर दे रहे हैं आप। जहां सेम फार्मूला है पैरासिटामोल पेनाडोल का, आप एक पेनाडोल क्यों नहीं लिख कर देते, आप एक्स्ट्रा लिख दें उसको। तो ये खराबियां हमारे माशरे के अंदर मौजूद हैं, और ये इस मौजू को आप में से जो लोग मतलब इस शोबे से मुतलका हैं और मतलब वो लोगों से मिलते हैं, इन चीजों को दूसरों तक पहुंचाएं। और ये एक मोहतरम शोबा है, डॉक्टरी का, हिकमत का शोबा, ये खिदमत खलक का शोबा है, खिदमत इंसानियत का शोबा है। लेकिन इंसान अगर एहतसाब और सवाब की नीयत कर लेता है, इबादत की नीयत कर लेता है, यकीन जानी इबादत बन जाता है। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हमें मुसलमानों की खैरखाही, उम्मत की, इंसानियत की खैरखाही और उनकी भलाई सोचने की तौफीक दे, इस पर अमल की तौफीक दे। वल्लाहु ताला आलम अहकम, वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबीही वसल्लम।